बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपके साथ कफ, फ्लू एंड कोल्ड के लिए होममेड रेमेडी शेयर करूंगी। जैसा कि आप सब जानते हैं कि सर्दियां आ रही हैं और बच्चे बड़े सभी बीमार हो रहे हैं, सबको बुखार, नज़ला और ज़ुकाम हो रहा है। आज मैं आपके साथ एक कहवा की बहुत ही यूनिक सी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जिससे आप इस बदलते मौसम में बिल्कुल भी बीमार नहीं होंगे। कहवा रेडी करने के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल हम एक पैन में 3 कप्स वाटर ऐड करेंगे। अब हम पैन को कवर करेंगे और हाई फ्लेम पर वाटर को बॉयल आने देंगे। अब हम इसमें 1 टीस्पून मनक्का ऐड करेंगे। 1 टीस्पून में तकरीबन 4 से 5 मनक्का आएंगे इसमें। और अगर आपके पास मनक्का अवेलेबल ना हो तो आप इसमें किशमिश भी ऐड कर सकते हैं। हाफ टी स्पून इसमें हम सौंफ ऐड करेंगे। अब हम इसमें 2 गार्लिक क्लोव्स ऐड करेंगे। हाफ इंच का हम इसमें जिंजर का पीस ऐड करेंगे। 2 बड़ी इलायची इसमें ऐड करेंगे और साथ ही हम इसमें 2 पीस दालचीनी के ऐड करेंगे। हाफ टी स्पून हम इसमें पत्ती ऐड करेंगे। पत्ती आप कोई सी भी ले सकते हैं जो आप लोग डेली रूटीन में घर में यूज़। 4 to 5 मिनट्स के लिए हम मीडियम फ्लेम पर कुक करेंगे और हमने इसको इतना कुक करना है कि ये 2 कप्स रह जाए। पैन को हम कवर करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह 5 to 6 मिनट्स हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कि कहवा भी 3 से 2 कप रह गया है। अब हम फ्लेम को ऑफ करेंगे। अब हम कहवा को डिश आउट करेंगे। इस टाइप का एक जग लेंगे और इसमें स्ट्रेन करके हम ऐड करेंगे। आप इस टाइप के जग में एक बार कहवा बनाकर उसको सेव कर सकते हैं और जब दिल चाहे आप उसको गर्म करें और यूज़ करें। हम 1 कप कहवा आपको सर्व करके दिखाते हैं। इस टाइप के एक कप में ऐड करेंगे। अब हम इसमें हाफ टी स्पून हनी ऐड करेंगे। इस कहवे को आप थ्राइस अ डे डेली यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत ही इफ़ेक्टिव है और ये पीने से आप इंशाल्लाह हेल्दी एंड एक्टिव रहेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही परफेक्ट एंड इफ़ेक्टिव होममेड रेमेडी हमारी रेडी है। मेरी इस रेमेडी को सर्दियों के मौसम में ज़रूर ट्राई कीजिएगा और फीडबैक देना मत भूलिएगा। फिर मिलूंगी इंशाल्लाह एक नई सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।